अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दो और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस कर दो। सो मैं जब जब वीडियो अपलोड करूंगा आपको ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाएगा। हाय फ्रेंड्स, मैं अरुण। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये वॉक्सवैगन वेंटो है TDI इंजन। तो इसमें क्या हो रहा है, पिकअप के रिलेटेड इशू आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसको मैं कैसा सॉल्व करने वाला हूँ और प्रोसीजर क्या होने वाला है आज के इस वीडियो में सब कम्प्लीटली बताऊँगा। हाय फ्रेंड्स, हाय अरुण। जस्ट कल रात को 3 बजे मैं मुंबई से आया हूँ। अरुण के पास स्पेशली वेंटो बनाने गया था। मेरी वेंटो में बहुत सारी छोटी छोटी प्रॉब्लम थी, लेकिन एक मेजर प्रॉब्लम ये थी इसका पिकअप ड्रॉप हो जाता था। 2.5 RPM में जब पिकअप ड्रॉप हो जाता था कोई भी गियर ओवरटेक नहीं कर पाता था। बहुत प्रॉब्लम होती थी गाड़ी चलाने में। मुंबई जाना 1200 किलोमीटर, मुंबई चला जैसे वापस गाड़ी चला के 1200 किलोमीटर तक अरुण ने इतना अच्छा परफेक्ट बना के दिया है। इट्स वर्थ इट, बिल्कुल नई जैसी बनाया है। गाड़ी इतनी सुपर बनी है। इससे पहले भी मैं बहुत बार कोशिश किया यहाँ पर छत्तीसगढ़ में बनाने की, लेकिन कोई नहीं बना पाया। 1200 किलोमीटर भिलाई छत्तीसगढ़ से मुंबई जाना, मुंबई से वापस आना चला के गाड़ी की जो बनी है, जो पावर आया, जो ड्रैग आया, जो पिकअप आया है, इट्स वर्थ इट। और अरुण के साथ इतना अच्छा एक्सपीरियंस रहा। जब मैं पहले फ़ोन करता था, 10 महीने से हम लोग टच पे थे, पहले फ़ोन करता था तो मेरे पास लगता था अरुण टाइम नहीं दे रहा है करके, लेकिन अरुण ने जो टाइम दिया वो गाड़ी बता रही है। मेरी वेंटो जस्ट लाइक अ न्यू वन इतनी अच्छी बन गई है। एंड अरुण से अब एज अ फ्रेंड टाइप का रिश्ता हो गया है। बहुत क्लास, बहुत क्लास, बहुत क्लास। शंभो महादेवा। छोड़ दे, फटती है, पावर है लेकिन फटती है। वॉक्सवैगन वेंटो 1.6 TDI इंजन, तो TDI इंजन है। सो क्या बेसिकली इसमें क्या फॉल्ट आ रहा है, जो इसका पिकअप है, पिकअप ड्रॉप हो जा रहा है। सो मैंने इसको स्कैन किया था। स्कैनिंग में इसका जो टर्बो चार्जर है, टर्बो चार्जर का फॉल्ट दिखा रहा था। सो अभी जो दिख रहा है सामने बता दो आपको मैं, ये वो ऐसा डीजल लीकेज है इसमें, डीजल लीकेज एंड ऑल सब है। और इधर पूरा नीचे से दिखाता हूँ मैं। आप देख सकते हैं कि पूरा ऑयल हो गया है। मतलब क्या हो रहा है, इसका जो पाइप है इधर, ये देखो आप देख सकते हैं, ये इसका एक्चुएटर का पाइप है, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक है। सो इसमें क्या हो रहा है, हवा आता है अराउंड, मैं चेक किया 10 सेकंड में ना हवा भी चले भी जाता है। देखो आप देख सकते हैं, इसका इधर एक्चुएटर है जो ऊपर नीचे होता है। सो ये भी क्या सेटिंग पहले छेड़ा हुआ है, क्योंकि ये स्टैंडर्ड सेटिंग है नहीं इसमें। तो अभी मैं स्टार्ट करके दिखा दूँ आपको। स्टार्ट है, सब है, लेकिन पिकअप नहीं गाड़ी में। आप देख सकते हैं फ्रेंड, थोड़ा हल्का सा मूवमेंट हो रहा है इसके। देखो मैं यहाँ पे पाइप निकाल रहे थे, तो ये जो पाइप है, तो जितना चाहिए उस हिसाब से काम नहीं हो रहा है। और अराउंड 10-15 सेकंड के बाद है ना, वो पाइप में से ना, ये पाइप में से हवा चले जाएगा और इसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। मतलब हवा बंद हो जाएगा और फिर क्या टर्बो का फॉल्ट दिखाने लगेगा। तो वो आप देख सकते हैं, बंद हो गया। सो अभी इसमें होता क्या है, ये जो पाइप है आपको दिखा है मैं, जो टर्बो में जाता है, उसको जो हवा है, हवा आता है किधर से बताता हूँ मैं। ये इसका मोटर है, N75 वाल्व बोलते हैं। सो यहाँ से हवा आता है और यहाँ से मतलब इसका सिग्नल लेता है, इसका भी सिग्नल लेता है। और इंटरकूलर नीचे उसमें एक सेंसर लगा हुआ है, बूस्ट प्रेशर सेंसर। मतलब ये तीनों का सिग्नल से इस पे सिग्नल आता है, वो हिसाब से वो जो वैक्यूम है सब करता है। ये तो ऐसा जाता बहुत रेयर है जो इसका टर्बो का एक्चुएटर लगा हुआ है, क्योंकि उसको पहले प्रॉपर सेटिंग करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं, ये देखो। सो इसका मैंने क्या, इसका मैनीफोल्ड हो गया, इसका सब मैंने खोला, ईजीआर के जो पाइप्स आते हैं ना ये सब। और आपको बताया था इसका इंजेक्टर का उसे ओरिंग भी डालना था।
तो हिसाब से ये सब मैंने खोल दिया, आप देख सकते हैं ये पूरा पेज वेट सब मार के रखा हुआ है। सो ये सबको क्लीन करना है कि पेस्ट का तो ज़रूरत नहीं पड़ता था सिलिकॉन का, बट लगाया हुआ था, वो सब क्लीन करना है। आप देख सकते हैं इसका फ्यूल इंजेक्टर है, ये देखो यहाँ से पूरा इसका ये पूरा सिलिकॉन सब लगाया ला इधर, तो ये सबको रिमूव करना है क्योंकि ये क्या हो जाता है, इतना स्टक हो जाता है ना, तो फ्यूचर में प्रॉब्लम कैसा देता है, नेक्स्ट टाइम कोई निकालेगा ना वो इजीली नहीं निकलता है। सो हिसाब से सिलिकॉन का ज़रूरत नहीं पड़ता इसमें, क्योंकि अगर ये वॉइसर परफेक्ट रहेगा ना, ये वाला जो लगा है कॉपर का वो परफेक्ट रहेगा तो यहाँ से एयर लीक करने का चांस है नहीं। सो ये सिलिकॉन से ऐसा कोई मतलब नहीं निकलता है, सो ये ऐसा नहीं लगाना होता है। आप देख सकते हैं मैनीफोल्ड सब क्लीन किया मैंने, और इसका इंटरकूलर था, इंटरकूलर भी सब परफेक्टली सब लगा दिया। सो आपको मैंने पहले बताया था इसका सेटिंग थोड़ा रॉन्ग रखा था, देख सकते हैं मैंने सेटिंग किया हुआ है, ये देखो। सो ये ऐसा बोलते हैं ना, उतना परफेक्ट नहीं सेटिंग रहेगा, मतलब इतना मेरे को मालूम है, ऊपर से 8-9 थ्रेड है ना रखना पड़ता है, बट अभी इतना परफेक्टली नहीं होगा, तो इसके लिए मैं क्या करने वाला, ये सब फिट हो जाएगा। सो इसका टर्बो चार्जर का बेसिक सेटिंग मार दूंगा और एडेप्टेशन कर दूंगा। सो क्या ये जो ECU है ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेगा, क्योंकि एकदम परफेक्ट सेटिंग तो मैनुअली अपने से नहीं होने वाला है। सो इसके लिए बेसिक सेटिंग मार दूंगा, वो कर दूंगा मैं परफेक्ट उसको। क्या क्या देखने को मिल रहा है, डीजल डीजल है डीजल है, जहाँ कहाँ से ना इसको देखना पड़ेगा। मैंने बताया मैंने इसका ये रिप्लेस किया, शायद वीडियो नहीं बना रहा क्योंकि बहुत सारे वीडियो स्किप हो गए मेरे से, क्योंकि काम में इतना ध्यान लगा हुआ था। और मैंने इसका टैपेट कवर रिप्लेस किया, आपको बताया रहेगा शायद में इसमें से ऑयल निकला था, मतलब डीजल निकला था, क्योंकि ये जो टैपेट कवर है, टैपेट कवर फट चुका था इंटरनल। यहाँ पे जो टैपेट कवर के इसमें वॉल लगा हुआ रहता है जो एयर को टाइट करके रखता है। सो जो डीजल यहाँ से जो लीक हो रहा था ये वॉल के अंदर उतर रहा था, और यहाँ से जो इसका पाइप है वैक्यूम का, देखो आप देख सकते हैं, ये पाइप के थ्रू N75 वॉल में जाने का और वहाँ से टर्बो चार्जर में चले जाने, क्योंकि बहुत टाइम से लीकेज था ना, तो वो हिसाब से इसमें आ गया। तो रिप्लेस क्या क्या किया वो मैं बता दूँ। और इसका जो वैक्यूम का एक्चुएटर है, देखो ये जो यहाँ पे है, ये काम नहीं कर रहा था, तो इसका क्या रीज़न था आपको बताया मैं। इसका ये वॉल था, ये देखो, इसको वन वे वॉल बोलते हैं, मतलब एक साइड होल्ड रहता है, एक साइड हवा लीक रहता है, मतलब एक टाइप का वॉल का टाइप काम करता है। सो ये क्या, इसका जो डायफ्राम है अंदर से फट गया था, सो जो हवा लॉक करके रखने का वो लॉक कर नहीं पा रहा था। सो इसका जैसे जो एक्चुएटर है वो ऊपर नीचे नहीं हो रहा था और DTC शो हो रहा था रेंज परफॉर्मेंस का। सो वो भी हो चुका है, क्योंकि सेंसर चाहिए तो ये G581 चल सकता था, बट इसका अंदर डीजल गया तो फ्यूचर में क्या रबर है, रबर ख़राब होकर एक्चुएटर ख़राब होता था। तो मैंने बताया था इसका जो टर्बो का एक्चुएटर था वहाँ पे हवा नहीं आता था, मीन्स जो इसका एक्चुएटर है ऊपर नीचे नहीं होता था। सो मैंने क्या किया था वो सब प्रोसेस आपको बताया था। सो आप देख सकते हैं अभी ये सब वर्किंग कंडीशन में। देख स्टार्ट करो अच्छा, पहले ऊपर नीचे नहीं होता था, ये देखो आप देख सकते हैं ये ऊपर नीचे हो रहा है, विच मीन अपना जो प्रॉब्लम था प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था। और सेकेंड थिंग इसका जो ब्रेक बंद कर, और सेकेंड थिंग इसका जो ब्रेक हार्ड होने का था वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, क्योंकि वहाँ से जो वॉल था वॉल ही हवा लॉक करके रखता था, जो कि हो गया एकदम प्रॉपरली सॉल्व। सो बेसिकली क्या, मैं अभी टेस्ट ड्राइव पे गया था। सो टेस्ट ड्राइव पे जाने के बाद एक नया DTC इसमें शो हो रहा है, मतलब पहले भी शो हो रहा था बट कैसा ये इंटरमीडिएट था और एक पैसिव स्पॉटिक था। सो मैं इतना ध्यान नहीं दिया उसमें, क्योंकि इंटरमीडिएट तकलीफ रहेगा तो आता है, क्योंकि कैसा होता है टर्बो चार्जर वैसे भी काम नहीं कर रहा था। सो इन शॉर्ट कैसा अपन ओवर एक्सलेटर करते हैं गाड़ी भगाने के लिए, तो वो पैसिव स्पॉटिक इंटरमीडिएट फॉल्ट आता ही है। बट अभी सब क्या लाइन परफेक्ट हो गया है, ये देखो इसमें क्या फॉल्ट आ रहा है, देखो फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर एक्सीड कंट्रोल
लिमिट प्रेशर टू लो, मतलब प्रेशर का लो मिल रहा है। और ये P0087 आप देख सकते हैं, फ्यूल रेल सिस्टम प्रेशर टू लो। ये सब एक्टिव स्टार्टिंग में फॉल्ट है। सो अभी क्या एक्टिव स्टार्टिंग आया, मतलब अपने को इतना कंफर्म है कि फॉल्ट एक्टिव में है, मतलब इरेज करूँगा लेकिन वापस जब इस पर लोड आएगा जैसा आएगा वो फॉल्ट फिर क्रिएट होगा। सो मैं चला टेस्ट ड्राइव लिया, बट जैसा चाहिए था ना, 2-3 बार तो RPM 3000 4000 गया नॉर्मली, बट फिर से बोलते हैं ना, फिर से 2500 3000 के RPM में आया। फिर ग्लो प्लग का साइन है, ब्लिंक करने लग गया। सो फिर एक नया DTC शो हो गया, आप देख सकते हैं। सो अभी मैनुअली में चेक किया, देखा तो इसका जो फ्यूल है, फ्यूल में कचरा आ गया। बता दो मैं आपको। तो फ्रेंड्स आपको दिखता होगा शायद, ये देखो, ये ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है ना, वो इस पे मट्टी आ गया है, ये देखो। मतलब इस पे जो टाकी में कचरा है, तो रीजन से गाड़ी भाग नहीं रही है। देखो पूरा ब्लैक ब्लैक कचरा है। सो मैंने डायग्नोस किया है, बाकी मैं परफॉर्म टेस्ट करके चेक करके बताता हूँ आपको। मैं पहले परफॉर्म टेस्ट किया था, देखो परफॉर्म टेस्ट पे जाता हूँ। देखो फ्यूल के रिलेटेड है ना, तो इसके लिए उसमें बताया कि ये चाहिए, मतलब क्या क्लीनिनेस चाहिए। देखो ये सब पढ़ लो, मतलब क्या प्रिकॉशन लेना होता है ना, वो सब बताया इसमें। सो इसको अभी अपने को नहीं चाहिए, अपने को मालूम है क्या है वो। सो डन एंड कंटिन्यू इंजन यूज। ये जो पीजीओ इंजेक्टर होता है, ये इंजेक्टर के टाइप से, सो उसका बता रहा। ये देखो बैटरी, ये अभी टेस्ट परफॉर्म करने वाले हैं। सो इसके लिए इसने कंडीशन बता दिया है, मतलब गाड़ी कैसा होना चाहिए। मतलब ये देखो बैटरी चार्ज चाहिए, स्टार्टर ओके चाहिए, फ्यूल में प्रेशर, मतलब टाकी में डीजल चाहिए सही चाहिए, फ्यूल टैंक इधर लीकिंग नहीं होना चाहिए, फिर प्रॉपरली कनेक्ट होना चाहिए, सब होना चाहिए, उसका दिखा रहा है उसमें। ये देखो। सो यस कर देंगे अपन। चेकिंग द फ्यूल सप्लाई ऑफ लो एंड हाई प्रेशर पंप साइड, चेकिंग मैकेनिकल कंपाउंड विथ फ्यूल पंप, मतलब आप पॉज करके देख लेना। सो ये सब के लिए टूल्स लगता है। ये देखो ये इसमें ब्लॉक डायग्राम है। सो इसमें बता दें कैसे कैसे टूल्स। सो रिक्वायर्ड नहीं है टूल्स का भी, और इससे डायरेक्ट अपन कर सकते हैं। ये टूल्स भाई मिलता है नहीं जल्दी। ये देखो कम्युनिकेट हो रहा हूँ। सिस्टम वोल्टेज इज बीन चेक्ड 12.5 वोल्ट। 12 वोल्ट के ऊपर ही रहेगा तब भी काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। द इंजन कैच व्हेन इज स्टार्टर, यस। रेल प्रेशर इज टेस्टेड व्हाइल इंजन। ये अभी 60 सेकेंड तक चालू रहेगा। इसमें दिखा रहा है, देखो, डिसकनेक्ट द इलेक्ट्रिकल प्लग कनेक्टर N27 फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर। मतलब इसका ये प्रोफेशनल नाम है, किधर है बता दो। मतलब ये DRV का जो कपलर है, कपलर निकालने के लिए बोल रहा है। ये देखो इंस्टॉलेशन लोकेशन बता दो। ये देखो ये इसका प्रोफेशनल नाम है, मतलब VW ब्रांड का फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर वाल्व। सो ये निकाल, इसका कपलर निकालना है। सो जो बोल रहा है वो हिसाब से करना अपने को। कपलर निकाल रहे, कपलर निकाल। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये DRV का कपलर निकाला मैंने। ये टूटा हुआ है बट ये प्रॉपरली, मतलब बोला लग रहा हो, ऐसा इशू नहीं है। सो ये हो गया, निकाल दिया हो। ये देखो। सो मैं क्या करूँगा, डन एंड कंटिन्यू करूँगा। ये देखो ये इसमें बता रहे हैं
यू विल बी प्रमोटेड टू एक्टिवेट द स्टार्टर ड्यू टू डिस्कनेक्ट प्लग एंड सेंडिंग, मतलब बता रहा है डीआरवी निकालने के इंजन स्टार्ट नहीं होगा, वो तो मालूम ही नहीं होगा। सो ये डन एंड कंटिन्यू करना है। वो अभी शेल मारने बोल रहा है। ये देखो, सो अपना रिजल्ट है वो आ गया अपने को। रेल प्रेशर और स्टार्ट आरपीएम 40 बार, जो कि होना चाहिए था 30 से 70 बार तक होना चाहिए था, ठीक है। और रिकमेंड हार्नेस रिकमेंड, और ये फिर से रिकनेक्ट कर देना, ये लगा दे डीआरवी। उसके बाद स्विच द इग्निशन ऑन, मतलब 30 से 70 बार होना चाहिए था, 40 बार है, मतलब अपना प्रेशर कम है। सो अगर डीआरवी में प्रेशर कम आ रहा है विच मीन टाकी का मोटर का ही शॉर्ट होगा, क्योंकि कचरा दिखा है उसमें अपने को। सो फिर से डन एंड कंटिन्यू। सिस्टम रीड कर हाई प्रेशर इन द मॉडर्न इंजन कंप्लेन रिपेयर मैनुअल इग्निशन ऑन, मतलब वो बता रहा है, उसका प्रिकॉशन बता रहा है सर, वही है और कुछ नहीं। डन एंड कंटिन्यू। स्विच द इग्निशन ऑफ कर दिया, यहाँ देखना क्रॉस हो जाएगा, क्रॉस होगा, मतलब मैंने इग्निशन ऑफ कर दिया। डन एंड कंटिन्यू। आप देख सकते हैं अभी नेक्स्ट स्टेप परफॉर्म करने का है, तो उसमें लिखा है देखो, क्लीन द प्लग कपलिंग ऑफ फ्यूल सप्लाई लाइन ब्लू टू द बल्कहेड विथ कोल्ड क्लीनिंग एजेंट। मतलब ब्लू लाइन मतलब इसमें रिटर्न लाइन है, वो अपने को क्लीन करना है। ये देखो, फ्यूल लाइन दैट गोज टू द टैंक में रिटर्न जाता है। फ्यूल लाइन गाइडेड टू क्लीन एम्प्टी। ये देखो, मेजरिंग वेजल 3 लीटर एंड सिक्योर, वो भी डन एंड कंटिन्यू, मतलब वो बता रहा है कि कितना क्या क्या होता है। गो टू द टैंक, डन एंड कंटिन्यू। इन ऑर्डर टू रिसीव द पॉसिबल रिजल्ट परफॉर्म द नेक्स्ट स्टेप रैपिडली विदाउट इंटरक्शन। डन एंड कंटिन्यू, डन एंड कंटिन्यू, अदरवाइज हाईली वोलेंटेड। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं डन एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आ गया। सो इसके बाद ये देखो, आफ्टर प्रेसिंग डन बटन द फ्यूल पंप एक्टिवेट फॉर 5 सेकेंड। टैंक में 9 लीटर है और फ्यूल रिक्वायर चेकिंग, मतलब 500 ml कम से कम आना चाहिए, मतलब इसका जो मेन लाइन है, मेन लाइन से। सो मैं क्या करने वाला हूँ, डन एंड कंटिन्यू करूँगा, बट उसके पहले ये जो पाइप है इसका, ये देखो, ये जो ब्लैक कलर में दिया, ये ब्लू वाला तो रिटर्न टाकी में जाता है, ये ब्लैक वाला है जो इसका मेन लाइन है। सो मेन लाइन निकालूंगा और चेक करूंगा मैं कि 5 सेकंड में 500 ml भरता है कि नहीं भरता है। मेरे हिसाब से तो नहीं भर रहा है, तो भी देखते हैं। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं 350 ml का बॉटल है। सो मैं ये लगाने वाला हूँ, पकड़, ये कैमरा पकड़, कैमरा पकड़। ये देखो, ये पाइप में आप देख सकते हैं, पाइप में मैं लगा दूंगा। ये देखो, और ये चेक करूंगा, अभी टेस्ट को परफॉर्म करूंगा तो देखो ये कितना डीजल आता है। पकड़ ऐसे, एक चालू किया मैंने। हाँ, आप देख सकते हैं ये 5 सेकंड में 500 ml आना चाहिए था, बट 500 ml नहीं आया। और सेकंड थिंग, ये कैसा 350 ml का बॉटल है। सो आई थिंक 150 से या 200 ml तक आया रहेगा। सो विच मीन क्या है, एक चीज़ सस्पेक्टेड है, जो इसका लो प्रेशर पंप है, लो प्रेशर पंप चेक करना पड़ेगा, क्योंकि इसका लो प्रेशर, इसका जो डीआरवी था, डीआरवी का भी प्रेशर बहुत कम दिखाया था, मतलब 40 बार दिखाया था।
जो कि 30 और 70 बार के बीच में होना चाहिए था। और सेकंड थिंग, यहाँ पे पूरा जो है देखो आप देख सकते हैं पूरा कचरा भी आ गया है। सो अभी मैं इसका फ्यूल टैंक है, फ्यूल टैंक में जो मोटर लगा फ्यूल प्रेशर पम्प वो खोलने वाला हूँ। नन फॉर दिस 6 दबा रहा क्योंकि अपना फ्यूल में कचरा निकला, इसका ऑप्शन तो यहाँ पे दिया नहीं है। देखो फ्यूल स्लाइटली क्लाउडी, नहीं क्लाउडी मतलब ऐड लेते हैं, फ्यूल वेरी क्लाउडी नहीं, विजुअल वाटर भी नहीं है, फ्यूल ओके तो है नहीं। सो छठवा वाला दबा रहे। सो फंक्शनल इंटरेक्शन ये देखो, इसमें क्लिक करूँगा। सो ये बताता है मतलब कैसा कैसा क्या क्या फ्यूल था। सो अपने को इतना अभी परफॉर्म नहीं करना है क्योंकि परफॉर्म करने गया तो बहुत लंबा प्रोसीजर हो जाता है। क्योंकि अपने को अभी यहाँ पे दिख गया है इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखो डीजल फ्यूल विद शेविंग द मेटेलिक शेविंग द फ्लोर आफ्टर शॉर्ट टाइम। ये देखो यहाँ आप देख सकते हैं मेटल का, ये ऐसा भी नहीं है अपना। और क्या है वाटर, इसमें देखो डीजल में वाटर है। सो ऐसा भी नहीं है। सो अभी क्या मैं टेस्ट आगे परफॉर्म नहीं करता हूँ क्योंकि मालूम पड़ गया मुझे तो जो इसका फ्यूल टैंक है वहाँ से जो डीजल है, डीजल इतना प्रेशराइज नहीं है। देख सकते हैं ये नया मैंने मोटर लाया हुआ है, ये देखो ये फॉक्सवैगन का ही है, आप देख सकते हैं। सो आपको थोड़ा डिफरेंस दिखता होगा। ये देखो ये मोटर में एक पाइप लगा हुआ है, ये देखो आप देख सकते हैं दूसरा पाइप यहाँ लगता है, बट इसमें निकाला क्यों है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये देखो आप देख सकते हैं इस पर दो पाइप दिया हुआ है। सो कुछ ना कुछ ऑल्ट्रेशन किया हुआ है। देखो दूसरा पाइप यहाँ पे ही आता है, ये देखो, बट इसमें दिया था लगाने का जगह, ये देखो। सो ये पाइप भी नहीं है, अभी क्या रीज़न से क्या इसमें छेड़छाड़ किया कुछ आइडिया नहीं। और सेकंड थिंग आप देख सकते हैं इसका पूरा फ़िल्टर जाम है। सो मैं क्या फ़िल्टर क्लीन कर रहा भी नहीं हूँ क्योंकि मालूम है मोटर ही फ़िल्टर जाम रहता तो क्या ऑटोमेटिकली मोटर को ख़राब कर देता हूँ, तो वो हिसाब से। सो ये रिप्लेस करने वाला अभी, और फिर ये नया वाला इसको इंस्टॉल कर देना मेरे को मेहनत करता है। सो फ्रेंड्स अराउंड 12 बजे के आसपास ट्रायल मारने स्टार्ट किया था, अभी शायद 4 या 4:30 कुछ बज गए। सो अब देख सकते हैं अभी कॉइल लाइट ब्लिंक होने लग गया है देखो। सो अभी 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 नया DTC इसमें आ गया है, देखो P0299 विच मीन टर्बो चार्जर अंडर बूस्ट। ये एक ही रीज़न होता है इसमें, इसका जो टर्बो चार्जर है वो गया रहेगा या फिर जो टर्बो चार्जर का जो एक्चुएटर का सेटिंग है उसका इशू रहेगा। बट सेटिंग को मैंने परफेक्टली किया था और उसका एडेप्टेशन भी किया। सो फ्रेंड्स आपको कल मैं बताया था, मैं जब रात को ट्रायल पे गया था फिर से कॉल लाइट आना शो हो गया। सो मैंने आपको बताया था कि मुझे फिर अभी इसका टर्बो चार्जर चेक करना है क्योंकि एक विजलिंग नॉइज़ आ रहा था। विजलिंग नॉइज़ नॉर्मली टर्बो चार्जर का था और P0299 का कोड भी आ रहा था। सो विच मीन क्या होता है, ये जो टर्बो चार्जर है टर्बो चार्जर में इशू रहता है। बट ऐसा कंडीशन उसका टर्बो चार्जर का देखा मैं, कुछ ऐसा ख़राब नहीं था, अच्छा था। तो वो हिसाब से मैं जब वो खोला, यहाँ का जो एयर फिल्टर बॉडी है, बॉडी खोलने का देखो आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखो ये जो इसका पाइप है देखो, ये पाइप फट गया है देखो। अब रीज़न क्या होगा फटने का वो आइडिया नहीं। ये देखो पहले से वीक रहेगा क्योंकि अभी बेसिकली क्या हो चुका है, गाड़ी में इतना बूस्टअप आ गया है क्योंकि आपको बताया था जो इसका इंटरकूलर था एमसील मार के लगाया था और वो भी एमसील भी उखड़ गया। और जो इसका ये जो पाइप था शायद पहले हल्का सा माइनर की था, बोलते ना फटा रहेगा। सो ये अभी पूरा फट गया। सो इसके लिए जब मैं बोल रहा था हल्का विजलिंग नॉइज़ आ रहा तो इसका ही था, विच मीन अपना टर्बो ओके। सो अभी ये पाइप मैं दूसरा लेके आ गया हूँ। पाइप किधर है आप देख सकते, पाइप दूसरा लेके आ गया हूँ मैं। सो ये पाइप लगाऊंगा, ये यहाँ पे लगता है, आप देख सकते हैं।
ये ऐसा ये पोजीशन में लगता है। सो ये प्रॉपरली लगा दूंगा मैं, सो अपना काम अभी हो जाएगा। सो लगाने के बाद फिर से ट्रायल पे जाऊंगा, सो बता दो क्या है क्या नहीं है। तो बताया था मैंने, इसका अंडरबूश का फॉल्ट आ रहा था। सो मेरा जो पाइप था, पाइप वहाँ पे फटा हुआ था और विजलिंग नॉइज़ भी आ रहा था। सो मैं सस्पेक्ट करता कि शायद टर्बो का इशू रहेगा, बट टर्बो का नहीं था। सो अभी मैं ये नीचे ये इसका एयर प्रेशर चेक करता हूँ। देखो मुझे मैं परफॉर्म कर रहा हूँ उसको। देखो आप देख सकते हैं किधर से तो एयर लीकेज ही है। मतलब मेरे को 480 मिली बार और 400 मिली बार के बीच में होना चाहिए, बट मेरे इसमें ऐसा है ही नहीं है। देखो अभी रेस करता हूँ मैं, रेस करने पे थोड़ा बहुत जा रहा है। डन एंड कंटिन्यू करता हूँ। डू नो सो ये देखो इसमें दिखा रहा है क्या क्या करना है। इंटेक होस पाइप तो सब मैंने चेक किया, फटा हुआ भी था, इंटरकूलर भी था वो भी चेंज किया है। होस पाइप पाइप जॉइंट भी परफेक्ट है। ईजियर वॉल लीक व्हेन क्लोज्ड। अब मेरा डाउट एक ही सस्पेक्टेड है, ईजियर बॉडी मेरे को खोलना पड़ेगा। ईजियर का इसमें लफड़ा दिखा रहा है अभी मेरे को लगता है, क्योंकि अभी और कुछ बचा नहीं। क्योंकि इतना कंसर्न केस है ना कि मैं अराउंड गाड़ी 150-140 टॉप स्पीड टच कर रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट सडनली जैसे ही 120-130 किलोमीटर वन शॉट ट्रायल मारूँ ना, तो DTC क्रिएट हो रहा है। और लास्ट का लीकेज इंजन क्रैंक केस, ये तो नहीं होगा क्योंकि गाड़ी इतना 140 खुल रहा है और इंजन एटलीस्ट 1 सिलेंडर नो कंप्रेशर। ऐसा इंजन का कंप्रेशन का भी इशू नहीं है, क्योंकि 140 खुल रहा है मतलब तो कुछ इशू नहीं होगा उसमें। क्योंकि पहले दो तो मैंने चेक किए, अभी तीसरे चौथे चेक करने के मेरे को। सो इसके लिए वो दो चेक करना है कहाँ से तो पाइप लीक हो रहा है। सो उसको अभी चेक करते हैं अपन एंड ऑफ द टेस्ट। देख सकते हैं मैंने इसका ईजियर का बॉडी टोटली खोल दिया। खोलने का प्रोसेस तो दिखा नहीं पाया मैं, क्योंकि वैसे ही थोड़ा कंसर्न वाली गाड़ी थी, काम में ज़्यादा कंसंट्रेशन था। तो ये सब इसके पाइप से जो रिक्वायर्ड रहते खोलने के लिए। सो ये है ना इसका ये वैक्यूम एक्चुएटर है। सो यहाँ से भी हवा आता है इसमें। सो ये ख़राब हो चुका है, क्योंकि यहाँ से सक करके देखने पे ये लॉक होना मांगता है, जो लॉक नहीं हो रहा है। सो इसमें क्या वॉल रहता है, आप देख सकते हैं ये ईजियर भी पूरा जैम हो गया, पूरा जाम हो गया ईजियर। सो कैसा ये वर्किंग होता रहता है, ये ऊपर नीचे, मतलब ऊपर जाएगा हवा लॉक करके रखेगा, नीचे आएगा छोड़ेगा, मतलब कैसा होता है सब सिग्नल पे काम करता है। ये इसका ईजियर का सोलोनॉइड है। सो अभी लास्टली अभी जो चेक करने पे इसका ये भी फटा हुआ निकला। तो क्या होता है, ये जो पोर्शन है वो रबर का होता है, वो फट जाता है। सो इसके वजह से हवा तो आता है इस पर, बट ये ऊपर नीचे नहीं हो पाता। और जब नहीं हो पाता है तो ईजियर का बेसिकली DTC आ जाना चाहिए, बट ईजियर का कोई DTC अभी तक आया नहीं है, क्योंकि गाड़ी ऑन द वे नॉन स्टॉप 1200 किलोमीटर ट्रायल होके आया था। अगर उसमें भी तो आ जा दिखाना चाहिए था DTC कि ईजियर का कुछ भी आता था, ईजियर फ्लो एरर कुछ भी ईजियर के रिलेटेड आता था, लेकिन कोई भी फॉल्ट था नहीं, सिर्फ फॉल्ट टर्बो चार्जर का था। सो ये अभी लास्टली ये रेक्टिफाई हो गया कि इसका ये भी ख़राब हो चुका है। सो अभी ये भी डालना है मेरे को, ये डाल देगा तो अपना प्रॉब्लम जो कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ईजियर बॉडी प्रॉपरली क्लीन कर दिया मैंने। ये देखो इसका एक अलग से एक वीडियो आएगा, सो आपको क्या इजीली समझ में आ जाएगा ईजियर का फंक्शन एंड ऑल। सो आप देख सकते हैं अपना डायफ्राम था, ये देखो यही अपना काम नहीं कर रहा था, मतलब फट गया था। शक्कर ये देखो ये शक करने पे भी ना ये काम नहीं कर रहा है। अगर शक करता ना, ये ना रॉड अंदर जाता है, बट अपना जा नहीं रहा है। सो मैंने ये दूसरा लेके आया है, ये देखो ये इसका सेकेंड हैंड लाया है। सो ये अभी आपको बताऊंगा मैं कैसा काम करता है। हाँ शक्कर ये देखो रुक जा। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये कैसा वैक्यूम को होल्ड करके रख रहा है। हाँ छोड़,
ये देखो, ये ऐसा ऊपर नीचे होना चाहिए, और जब भी ऊपर नीचे होगा इसका फ्लैप है ना ऐसा खुलता बंद होता है, खुलता बंद होता है। ये देखो ऐसा, हाँ खींच, मतलब जब इसमें से वैक्यूम आएगा पाइप में, हाँ बस छोड़, खींच, छोड़, तो ऐसा काम करता। अपना क्या ये काम नहीं कर रहा था और यहाँ से वैक्यूम ये फट गया था अपना, इधर डायफ्राम आता है रबर का, तो फट गया था, वहाँ से हवा लीक हो रहा था। ये देखो, सो अभी ऐसा फिक्स हो जाएगा। ये देखो, सो इसका दे पूरा इंस्टॉलेशन कर दूंगा। सो ईजीआर का क्या वर्किंग होता है वो, और ये VW का ही, उसका अलग से एक वीडियो आने वाला है। सो इसमें पूरा डिटेलिंग बताऊंगा मैं। खींच, ये देखो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ऐसा वर्किंग होता है ये। हाँ छोड़, हाँ खींच, बस छोड़ दे। सो ये हो गया परफेक्ट अभी, सो अपना काम अभी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, आपको मैं बता दूँ इसका जो है एक्चुएटर का जो फॉल्ट आ रहा था पहला। सो इसमें कैसा इसका जो ये सर्किट है, सर्किट का जो कपलर लगता है उसमें कैसा वोल्टेज चेक करने का वो मैं बता दूँ। क्योंकि ये सब तो हो चुका है, मैंने सब काम कंप्लीट कर चुका है, क्योंकि इतना ट्रबल शूटिंग था उसमें। सो मैंने पहले की कुछ वीडियो बनाए नहीं, सो इसके बाद वीडियो बना रहा हूँ। सो इसमें बताता हूँ कि इसका वोल्टेज कैसा चेक होता है और इसका वोल्टेज कैसा चेक होता है। सो ये पहला कपलर निकालता हूँ। सो आप देख सकते हैं, ये देखो इस पर न्यूमेरिकल दिया हुआ है, देखो ये देखो, फर्स्ट और थर्ड, मतलब पहला और तीसरा नंबर के वायर में ना 5 वोल्ट आना चाहिए। सो मैंने क्या DC वोल्ट पे सेट कर दिया। कैमरा पकड़, मतलब वोल्टेज पे, मतलब मैं जब स्विच ऑन करूँगा तो उस पर 5 वोल्ट आना चाहिए। ये देखो लगा दिया, हाँ स्विच ऑन कर। ये देखो, अगर किधर भी इसका वायर ब्रेक रहेगा तो आएगा नहीं। ये देखो परफेक्ट 5 वोल्ट है, मतलब इसको कहाँ से सिग्नल आता है, ये देखो इसको सिग्नल, ये मास सेंसर है, एयर मास सेंसर, वहाँ से आता है। और यहाँ पे मैनीफोल्ड में ना, शायद आपको दिखता होगा, यहाँ पे एक सेंसर लगा रहता है, बूस्ट प्रेशर सेंसर। सो इससे भी इसको सिग्नल आता है। सो आप देखें पहला, आप देखें पहला और 3 नंबर के वायर में 5 वोल्ट आ गया, विच मीन अपना जो वायरिंग है और वायरिंग सब परफेक्ट है एकदम। सो इसमें अगर कोई भी वायर किधर भी ब्रेक रहेगा या फिर ECU से कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो ये पहला और तीसरा नंबर के वायर में 5 वोल्ट नहीं आता था। और बीच का जो वायर है इसका सिग्नल वायर है। सो ये क्या है, पल्स के इसमें काम करता है। मतलब कैसा, इसको पल्स, ये थ्रॉटल बॉडी है यहाँ से मिलता है, मास सेंसर हो गया और इसका जो बूस्ट प्रेशर सेंसर हो गया, वो सबसे उसको पल्स मिलता है, मतलब सिग्नल मिलता है एक टाइप का। सो वो काम करता है। सो अभी मैं ये इसका आपको मालूम होगा N75 वॉल बोलते हैं इसको। ये देखो इसका कैसा वोल्टेज चेक करने का बता दो, पकड़ कैमरा पकड़, जस्ट इजी है। इसका भी DC वोल्ट पे सेट कर देना उसको और स्विच ऑन है। ये देखो ये 10.5 रहेगा, मतलब जितना बैटरी में वोल्टेज है ना वो ही रहता है, 10 के ऊपर ही रहता है, 10 रहेगा। अभी स्टार्ट कर, 11.5-12 वोल्ट होएगा स्टार्ट में। ये देखो 10.5-11 वोल्ट होता ही है। तो मतलब इसका वोल्टेज ऐसा चेक होता है। वो निकल दिया, हाँ बंद कर दे, बंद कर। सो आप देख सकते हैं, मतलब ये कैसा बैटरी वोल्टेज पे काम करता है। ये देखो, सो ये भी हो गया अपना। सो इसका भी बता दिया वोल्टेज कैसा चेक करते हैं। और इसमें जो पाइप्स लगे हुए, ये देखो
ये आपको बताता हूँ मैं। ये जो नीचे वाला सबसे पाइप है उसमें ये जो है इंजन से हवा आता है, मीन्स इंजन का जो वैक्यूम पंप रहता है ना उस पे से हवा आता है। और जो बीच वाला है, बीच वाले से हवा टर्बो चार्जर में जाता है जिससे उसका एक्चुएटर खुलता है। और जो ऊपर वाला है इसका न्यूट्रल पाइप है, उसमें हवा रहता नहीं है ऐसा कोई, मतलब नीचे के और मिडल के, पहला और दूसरा जो नीचे से वो मेन है। सो नीचे हवा आता है इंजन से और ये हवा टर्बो चार्जर में जाता है। और ये जब इसके वोल्टेज आएगा, वोल्टेज आने के बाद ही इसका अंदर सोलोनाइड है वो ऊपर नीचे होता है। सो इस हिसाब से हवा यहाँ पे पास आउट होता है। और यही पाइप जो टर्बो चार्जर है, ये देखो टर्बो चार्जर में जाता है ये वाला पाइप। सो यहाँ जाता है और टर्बो का जो एक्चुएटर है उसको उठा लेता। सो वैसे ही है, सब हो गया अभी। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अभी फ्यूल एकदम एम्प्टी है। सो मैं जा रहा हूँ डीजल भराने और ऑलमोस्ट पंप पे आ चुका हूँ मैं। सो अभी मैं अराउंड 250 किलोमीटर का ट्रायल पे जाने वाला हूँ। सो ये हिसाब से मुझे इसका एवरेज भी क्या है सब परफेक्ट मालूम पड़ जाएगा। सो इसका एवरेज भी क्या सब मालूम पड़ जाएगा, क्योंकि मैं नॉन स्टॉप अभी 150-160 किलोमीटर चलाने वाला हूँ। क्योंकि इधर मतलब मैं किधर लोनावाला साइड जा रहा हूँ, एक्सप्रेस हाईवे पे जा रहा हूँ भगाने के लिए। क्योंकि यहाँ पे तो ऐसा रोड है नहीं, मतलब बोलते ना 2 किलोमीटर चला तो रोड ख़त्म हो जाता है। कि गाड़ी इतना कंसर्न था इसमें, तो इस हिसाब से क्या थोड़ा लंबा ट्रायल मेरे को मारना पड़ेगा, तब भी जाके सब समझ में आएगा। सो वो हिसाब से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हल्का सा सिर्फ वाइट स्मोक आ रहा है। क्योंकि रात भर ठंडा हो गई है गाड़ी, ठंडा होने का चेक किया ना, थोड़ा हल्का वाइट स्मोक आ रहा है। क्योंकि ये भी कैसा, इंजन जब गर्म हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली जो वाइट स्मोक आ रहा है वो चले जाएगा। क्योंकि इसका 2 इंजेक्टर का थोड़ा बैग ज़्यादा था, वो हिसाब से देख सकते हैं गाड़ी एकदम प्रॉपरली स्टार्ट है, कोई इशू नहीं है। सिर्फ मॉर्निंग टाइम में जो है उसमें हल्का हल्का वाइट स्मोक आ रहा है बिकॉज ऑफ इंजेक्टर थोड़ा सा बोलते हैं ना बैग ज़्यादा दिखा रहा था। क्योंकि आपको पता मैं डीजल में भी हल्का हल्का कचरा विचरा का इशू था इसमें, सो वो रीज़न से। और अभी सडनली क्या गाड़ी में बोलते हैं ना शूट मार रही गाड़ी, विच मीन पहले तो था 2500 RPM के ऊपर गाड़ी भाग ही नहीं रही थी, सो अभी भाग रही है। तो वो हिसाब से इंजेक्टर जो प्रेशर है, मतलब जो परफॉर्मेंस से होल्ड नहीं कर पा रहा था, सो हिसाब से जो ये थोड़ा बैक पे चले, मतलब इंजेक्टर 2 इंजेक्टर थोड़ा हल्का बैक है। सो वो सब प्रॉपरली कर चुका है। और क्या ऑन द वे छत्तीसगढ़ से गाड़ी आई थी, सो हमने अपना जो था पूरा प्रायोरिटी देके इसको एकदम परफेक्ट किया है कार। और मैं अराउंड 300-350 किलोमीटर को ट्रायल मारा, सो कुछ हुआ नहीं अभी तक। सो लक अभी सब परफेक्ट हो जाए। इससे हल्का सा टर्बो विजलिंग साउंड कर रहा है, क्योंकि जो एक्चुएटर था वर्क नहीं कर रहा था। तो अराउंड कस्टमर आई थिंक 10-12 हज़ार किलोमीटर ऐसे ही कंडीशन में चला है। जिससे कारण क्या हुआ, जो टर्बो का जो फिन्स होता है, फिन्स मीन्स जो इसका वेस्टेज का जो फिन्स सब होता है वो थोड़ा वीक हो जाता है।